तो मृत्युंजय बेहरा गोष्ठी प्राणी चिकित्सा अधिकारी कंटापड़ा। आज्ञा सर जो सरकार को जो योजना रही स्मॉल ग्रोथ फार्मिंग 30+2 30 टी माइक्रो 20 पुरुष से तो से स्कीम को जब चाषी माने नबा पाई चाहिए तो किपरि आवेदन करि परिबे आवेदन करिया पई कोन कोन सब डॉक्यूमेंट्स लागियो तो सब्सिडी को कास्ट पई कोन कोन सब रही सब्सिडी ताकि को जगन्नाथ दर्शक बंधु मु बुलु आपण मानकु स्वागत करुच्ची आम अति प्रिय यूट्यूब चैनल प्रैक्टिकल बुलू फार्मिंग दुनिया माध्यम तो दर्शक बंधु आज आसी पहुँचीचु कटक जिला कंटापड़ा ब्लॉक प्राणी उद्योग विभाग तो आज भिडियो आम देखा जोटा कि रही 30+2 स्मॉल गोट फार्मिंग कौन सब रही क्राइटेरिया तो कौ मैंने केमी अप्लाई करेंगे अप्लाई करने केते कौन सब्सिडी मिलूँ एवं डॉक्यूमेंट्स कौन कौन लगुच संपूर्ण डिटेल्स जाना तो सार भितर रही तो सहित परामर्श नवा भिडियो शेष पर्यंत देखूँ। नमस्कार सर प्रैक्टिकल बुलू फार्मिंग दुनिया यूट्यूब चैनल को आपको स्वागत तो आपनकर परिचय भी हम चाषी भाई मान को दिए मु डॉक्टर मृत्युंजय बेहरा गोष्ठी प्राणी चिकित्सा अधिकारी कंटापड़ा। आज्ञा सर जो सरकार को जो योजना रही स्मॉल ग्रोथ फार्मिंग 30+2 30 टी माइक्रो 20 पुरुष से तो से स्कीम को जब चाषी माने नबा पाई चाहिए तो किपरि आवेदन करि परिबे आवेदन करिया पई कोन कोन सब डॉक्यूमेंट्स लागियो तो सब्सिडी को कास्ट पई कोन कोन सब रही सब्सिडी ताकि को सरकार ये योजना 30+2 योजना रे गोटे चाषी आमर 30 टी माई छेली और 2 टी बोदा रखिपर जो चाषी भाई मैंने चाहते आपंकर छेली रही हम बा मेढ़ा भी कर जो मैंने चाहते से गो सुगम पोर्टाल रे अप्लाई करेंगे ऑनलाइन पोर्टाल रे अप्लाई करेंगे से आपंकर दरकार पड़ो आपंकर पासपोर्ट फोटो एवं आधार एवं बैंक खाता जो अकाउंट को आप सब्सिडी पैसा जीव एवं आपंकर लैंड डॉक्यूमेंट ये आप जेकोसी जनसेवा केन्द्र हो ना जेको सिस्टम रे आप अप्लाई करेंगे ऑनलाइन रे ऑनलाइन अप्लाई कर सारा आमर ब्लॉक लेवल इंस्पेक्शन टीम माने बीडीओ एवं कंसर्न एलआई आम जीव वेरिफिकेशन करूँ एवं से जगार वेरिफिकेशन करूँ जो सेड कर गुहाल कर सेड वेरिफिकेशन कर सारापर आम तार डॉक्यूमेंटेशन आम पठेबू चीफ डिस्ट्रिक्ट वेटनरी ऑफिसर कटक तापर चीफ डिस्ट्रिक्ट वेटनरी ऑफिसर कटक कौन करेंगे आमर डीएलसी डिस्ट्रिक्ट लेवल कमिटी रे आमर पड़ो जो थे आमर कलेक्टर चेयरमैन सेठार अप्रूवाल पाई सारा आम जो चाषी को गोटे गो हेड लेटर दबु जो कहते कार्यादेश से गो हेड लेटर पाई सारा कौन करेंगे 2टी फेज रे सब्सिडी पैसा जीव प्रथम से 30+2 मान 30 जोटा आम कहे 30 टी माई छेली और 2टी बोदा से गोटे गुहाल करेंगे गुहाल वेरिफिकेशन आम कर सारा आम गुहाल सब्सिडी पैसा छाड़देव 2टी फेज से सब्सिडी पाइब गोटे प्रथम गुहाल आपंकर छेली गुहाल एवं छेली ये टोटाल सब्सिडी अमाउंट पाइबे आमर 2 प्रकार सब्सिडी अमाउंट आमर कराई प्रथम आप आदिवासी हरिजन महिला से मैंने पाइबे 1.38 मान 1,38,000 टका सब्सिडी पाइबे एवं जनरल मेल से मैंने पाइबे 1,15,000 यहाँ हूँ टोटाल प्रोसीजर। बहुत बहुत धन्यवाद आपको मूल्य समय प्रैक्टिकल फार्मिंग दुनिया यूट्यूब चैनल